हेलो दोस्तों, अभी सुबह के 6 बज रहे हैं और मेरा मन कर रहा है कि मैं कहीं लंबी सी बाइक राइड पर चला जाऊं। तो चलते हैं, फिर इंतज़ार क्यों कर रहे हैं? क्यों? चल छैया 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 चल छैया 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 चल छैया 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 चल छैया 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 चल छैया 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 चल छैया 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 सारे इश्क की छाँव चल छैया छैया सारे इश्क